असल दोस्तों खुश आमदीद आप देख रहे हैं ऐसे नॉन स्टॉप नॉलेज जहाँ इल्म का सफर कभी ख़त्म नहीं होता आज हम आपको लेकर जा रहे हैं एक और हैरतज़ सफर पर जहाँ आप जानेंगे एक हैरत अंगेज मुजस्मे के बारे में दोस्तों क्या आप जानते हैं कि दुनिया के साथ कदीम अजायबात में शामिल जोस का मुजस्म एक ऐसा शाकार था जिसने अपनी बनावट साइज और शान व शौकत से सबको हैरान कर दिया आज हम आपको ले चलते हैं यूनान के ओलंपिया शहर में जहां कभी ये हैरत अंगेज मुजस्मा मौजूद था। तो चलिए वक्त के पर्दे में झांकते हैं और जोस के इस मुजस्मे की मुकम्मल कहानी जानते हैं जोस का मुजस्मा एक हैरत अंगेज अजूबा ये कहानी शुरू होती है यूनान के ओलंपिया शहर से जो कदीम यूनानियों के लिए मजहबी और काफ़ती मरक़ था यूनानी देव माला में जोस सबसे बड़ा देवता था जिसे तमाम देवताओं और इंसानों का हुक्मरान माना जाता था यूनानियों का मानना था कि जोस उनका मुहाफिज है और इसीलिए उन्होंने ओलंपिया में एक अजीम मंदिर तामीर किया जिसमें जोस का शानदार मुजस्मा बनाया गया इस शानदार मुजसमे की तामीर पांच सदी कब्ल मसीह में हुई और उसका मेमार मशहूर यूनानी मुजस्मा साजफियास था जिसने इससे पहले इथीना का शानदार मुजस्मा भी बनाया था जोस का यह मुजस्मा दुनिया के साथ अजायबात में क्यों शामिल किया गया इसकी असल वजह उसकी हैरत अंगेज साइज शानदार डिजाइन और बेमिसाल बेमिसालीगरी थी मुजस्मे की तामीर और साख जोस का यह शानदार मुजस्मा लकड़ी के एक मजबूत ढांचे पर बनाया गया था जिस पर सोने और हाथी दांत की प्रत चढ़ाई गई थी ये मुजस्मा तकरीबन 12 मीटर 40 फुट बुलंद था जो इतना बड़ा था कि अगर जोस खड़ा हो जाता तो वो मंदिर की छत से टकरा जाता जोस को एक तख्त पर बैठे हुए दिखाया गया था इसका चेहरा रोबदार था सर पर जैतून के पत्तों का ताज था और उसकी आंखों में एक खास चमक थी जो उसे मज़ीद शानदार बनाती थी जोस के दाएं हाथ में एक छोटा सा फ़तेह की देवी नायकी का मुजस्मा था जबकि बाई हाथ में वो एक शाही असा थामे हुए था जिस पर एक उकाब बैठा था जोस का तख्त लकड़ी से बना था लेकिन इसे सोने और चांदी की परतों कीमती जवाहरात और शानदार तस्वीरी नक्शों निगार से सजाया गया था यह मुजस्मा न सिर्फ अपने वक्त का एक अजीम फिनपारा था बल्कि इसकी बनावट में भी बेहद महारत थी जो इसे एक तारीखी अजूबा बनाती है जोस का मुजस्मा हैरत और शोहरत ये हैरान कन मुजस्मा सिर्फ़ एक बुत नहीं था बल्कि यूनानियों के अक़ीदे की एक अलामत था लोग दूर दराज इलाक़ों से इसे देखने आते और उसके सामने नजराने पेश करते थे ओलंपिया में हर चार साल बाद ओलंपिक खेलों का इनका होता था और इसी दौरान जोस के इस मुजसमे की जियारत को भी एक मुक़द्दसमल समझा जाता था कई तारीख़दानों ने लिखा है कि जो भी उसे देखता वो उसकी शान व शौकत से मुतासर हुए बगैर न रह सकता था यही वजह थी कि जब कदीम दुनिया के साथ अजायबाद की फहरस्त तैयार की गई तो जोस के इस मुजस्मे को भी इसमें शामिल किया गया मुजस्मे की तबाही क्या हुआ जोस के इस शाहकार का ऐसा हैरत अंगेज आखिर गायब कैसे हो गया? इसकी तबाही के बारे में कई रवायात मौजूद हैं नंबर एक जलजले और कुदरती आफात कुछ मौरखीन का मानना है कि जोस के मंदिर को जलजले ने नुकसान पहुंचाया जिसके नतीजे में मुजस्मा तबाह हो गया नंबर दो मजहबी तब्दीलियां चौथी सदी ईस्वी में जब रूमी सल्तनत में ईसाइत का फरोह हुआ तो पुराने देवताओं के मंदिरों को खत्म कर दिया गया और मुमकिन तौर पर जोस के मुजसमे को भी तोड़ दिया गया नंबर तीन कुस्तुतिया की मुंतकली एक और रवायत के मुताबिक मुजसमे को बाजंतें शहनशाह थियोडवसीस अव्वल के दौर में कस्तुमतुनिया मौजूदा इस्तोल मुंतकिल किया गया जहां बाद में आग लगने से यह मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया चाहे जो भी हुआ हो हकीकत यह है कि यह अजीम शाहकार आज दुनिया में मौजूद नहीं लेकिन इसकी दास्तान आज भी जिंदा है जोस के मुजसमे की तारीखी अहमियत जोस का ये मुजस्म न सिर्फ एक फन पारा था बल्कि कदीम यूनानी तहजीब उनके अकायद फिन तमीर और मुजस्म साजी की महारत का एक नादिर नमूना था ये हमें बताता है कि यूनानी तहजीब कितनी तरक्की याफ्ता थी ये दुनिया की पहली अजीम अल्शान मुजस्मा साजी की मिसालों में से एक था इसने बाद के फनकारों और मुजस्मा साजों को बेहद मुतासर किया यही वजह है कि सदियों बाद भी जोस के इस मुजसमे का जिक्र किया जाता है और ये आज भी एक मम्मा बना हुआ है कि अगर यह मुजस्मा महफूज रहता तो आज दुनिया इसे कैसे देख दोस्तों जोस का मुजस्मा यूनानी तारीख का एक ऐसा बाब था जो वक्त के साथ खो गया मगर उसकी कहानियां आज भी जिंदा है आपको क्या लगता है कि अगर यह मुजस्मा आज भी मौजूद होता तो दुनिया कैसी होती आपकी क्या राय है कमेंट्स में जरूर बताइए और अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम आपके लिए मजीद मालूमती वीडियोज ला सकें मिलते हैं अगली दिलचस्प वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज